हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने पर नींबू निकलेगा या अमरुद? जिनको लगता है इसके अंदर नींबू है वह लोग कमेंट में N लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर अमरुद है वह लोग कमेंट में A लिखे। चलो इसे काट कर देखते हैं किसका जवाब सही होता है। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना, यह साल तो तेरा बुरा गया परंतु आने वाला साल तेरा अच्छा ही जाएगा। उसके लिए तुझे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 4 दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में जय माता लिख देना। और अंत में इसे काटने पर यह तो नींबू था।